अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में लेके आए हैं बहुत ज़बरदस्त सा कहवा, जो कि कोरोना वायरस के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और आपके बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। आप सुबह और शाम जी ज़रूर पिएं। और चलें जी, ये बिल्कुल इसका फ़ीडबैक मुझे बहुत अच्छा आया है इस कहवे का। जिसे जिसे मैंने बताया है उससे बहुत फ़र्क पड़ा है। इसलिए चलें जी इसलिए मैंने कहा चलें मैं आपसे भी शेयर करती हूँ। चलें जी, अपना कहवा स्टार्ट करते हैं। ये आपको सौंफ चाहिए, साथ आपको दालचीनी है और छोटी इलायची और बड़ी इलायची है, सॉल्ट है, शुगर है और कलवंजी है। कलवंजी तो आपको पता ही है कि हर चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है और आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छी है कलवंजी। और साथ पुदीना है, फ्रेश पुदीना भी ले सकते हैं, सूखा पुदीना भी ले सकते हैं और साथ ये पुदीना आप ऐड करेंगे। चलें जी, अपना कहवा बनाते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि कैसे बनना है। ये जी कहवा हमारा पक रहा है। अब इसके अंदर मैं पुदीना ऐड कर रही हूँ और पुदीने को भी आपने 3 4 5 6 गड़क आने देने हैं। फिर ये आपका कहवा बिल्कुल रेडी होगा, सर्विंग के लिए बिल्कुल रेडी है। आप अपने बच्चों को पिलाएं, खुद पिएँ। कोरोना वायरस से ये बिल्कुल बचने के लिए बहुत ज़बरदस्त कहवा है। 2 टाइम भी पी सकते हैं, खाने के बाद पिएंगे तो आपका खाना भी हजम करेगा। अगर किसी को उल्टी आ रही है, कोई वॉमिटिंग हो रही है, मोशंस आ रहे हैं, बच्चों को पेट ख़राब हो रहा है, उसके लिए भी ये बेस्ट कहवा है। आप ग्लूकोज जैसे बोतल बाहर लगाने जाते हैं हॉस्पिटल में, आप वो ना लगवाने जाएं, अपने बच्चों को ये दें। ये बहुत ज़बरदस्त कहवा है, अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। चले मैं आपको इसकी सर्विंग कर लें जी। कहवा बिल्कुल रेडी है आपका। इसके अंदर आप लेमन ऐड कर सकते हैं। अगर किसी को लेमन का फ्लेवर अच्छा लगता है तो वो इसमें डाल के ऐड कर ले। और बच्चों के अंदर अगर इनका गला ख़राब होने का खदशा है तो लेमन ऐड ना करें। अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और ज़रूर पिएगा। अपने घर में रहें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।